स्मृतियों का वन है घना मन, स्मृतियों में है खोया मन, भटके बन स्मृति यात्री। लो फिर आ गई होली, पुरानी स्मृतियों को कुरेदती हुई। बसंत में कोयल की कूक और रंगों की बौछार जहां मन को एक ओर प्रफुल्लित कर जाती है, वहीं दूसरी ओर बीते समय की स्मृतियों के तारों को छेड़ मीठी सी पीड़ा भी जगा जाती है। आज भी याद आती है वो बीती होली और वो पल जो उसकी गलियों में बिताए थे। होलिका दहन वाली रात फ़ोन पर उसने कहा था, सवेरे आ जाना, तुम्हारे बिना होली अधूरी होगी। हम भी थे खतरों के खिलाड़ी, भले ही उसका मोहल्ला मेरे घर से दूर था। क्या हुआ कि पकड़े जाने पर उसके बड़े भैया, पिताजी और मम्मी के साथ साथ उसके पड़ोसियों की भी चप्पलों का स्वाद चखना पड़ता और बताशे सिंक जाते। पर होली पर सबसे पहले उसे रंग लगाने का लालच जान पर खेल जाने को बाध्य किए जा रहा था। यूं तो रोज़ मम्मी की गालियों के बिना नींद न खुलती थी अपनी, पर उस दिन खुद उठकर पुराने कपड़े पहनकर तैयार हो लिए। घर पर होली खेलने जा रहा हूं कहा तो मम्मी के मुखारविंद पर प्रश्न चिन्ह था कि छोरा इतने जल्दी होली खेलने जा रहा है। मोहल्ले के यारों से छिपते छिपाते अपने स्कूटर पर बाहर निकला और मार्ग में छतों से फेंके जाने वाले अनगिनत पानी से भरे गुब्बारों को चकमा देते हुए उसकी गली पहुंचा। कहीं कोई पहचान न ले इसलिए खुद ही अपने मुंह पर ढेर सारा गुलाल थोप लिया और हृदय में नगाड़े किसी थाप लेकर उसके बिल्डिंग के कंपाउंड के भीतर प्रवेश करते हुए चौकीदार को 20 की पत्ती भी थमाई। चौकीदार काका समझ गए थे कि छोरा जाना पहचाना सा है और माजरा संगीन। उनकी अधेड़ आंखों ने कई आंख मिचौलियां देखी भी थीं और स्वयं अपने समय में खेली भी रही होंगी। हृदय में अब नगाड़ा पूरी तीव्रता से बज रहा था और मन मयूर उसकी थाप पर नाचे जा रहा था। उसकी छत पर पहुंचकर उसके मोबाइल पर कॉल किया। ना मेरे कुछ कहने की आवश्यकता, ना उसे सुनने का धीर, केवल एक शब्द, आई। डर, उत्तेजना एवं प्रणय, तीनों के मिश्रित भाव प्रतीक्षा के हर क्षण को अथाह विस्तार दे रहे थे और कुछ ही क्षणों पश्चात वो मेरे समक्ष खड़ी मुस्कुरा रही थी। मेरे गुलाल पुते मुंह पर ध्यान गया तो खिलखिला के हंस ही पड़ी वो। खींच कर मैंने भी उसके सांवले सलोने गालों को मुट्ठियों में भर गुलाल रंग दिया। वो झूठ मूठ बचने के प्रयत्न करते रही और फिर एक क्षणिक आलिंगन में शांत हो गई। फिर अगले ही क्षण लोकलाज का भान होते ही मुझे ढकेल कर दूर भी कर दिया और ठेंगा दिखाकर बोली, अब यहाँ से फुट लो, पकड़े गए तो आफत हो जाएगी। बात तो सही थी, मुझे भी अपने बताशे सिकवाने में कोई रुचि तो थी नहीं, इसलिए मैं भी वहां से कट लिया। मार्ग में स्कूटर पर अनगिनत पानी भरे गुब्बारों की बौछार भी हुई, पर अब किसे होश था। स्कूटर पर उन क्षणों की स्मृतियों में खोया मुस्काता हुआ मैं घर की ओर बढ़ चला था। मैं स्मृति यात्री। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है चुपके